हेलो दोस्तों, सर्दी नज़ले ज़ुकाम के कारण होने वाली सभी प्रॉब्लम को जड़ से ख़त्म करने के लिए आज मैं एक ज़ोरदार वीडियो लेकर आया हूं आपके लिए। सबसे पहले हम बात करेंगे कि इस फार्मूले को बनाने के लिए हम तीन चीज़ों की आवश्यकता होती है। शहतूत के पत्ते और अजवाइन के पत्ते और थोड़ा सा काला नमक। इन तीनों चीज़ों को हम पानी में लगभग 1 गिलास पानी में या आधा गिलास पानी में डाल करके और एक बार उबाल लेंगे अच्छे से। उबालने के बाद इस काढ़े को हम थोड़ा गुनगुना पी लेंगे। ये फार्मूला गले की प्रॉब्लम, नज़ले ज़ुकाम, खांसी के लिए बहुत ही असरदार फार्मूला है, करके देखें।